यार मेरी बात तो सुनते ही नहीं। आज तो पैसा मिल गया, मैं अपना बताऊंगी बिल्कुल भी, कुछ भी हो जाए। अरे ये तो 100 रुपया कोई बात नहीं, मैं दुबका ले लूँ। पैसा के बारे में बिल्कुल भी ना बताऊंगी, चाहे कुछ हो जाए यार। अरे गुड़िया मेरे पैसा गिर गया यार, तुझे तो नहीं मिले, सच बता दे गुड़िया, मेरे पे 100 रुपए थे केवल। अरे बाप रे। अरे पापा तुम 24 घंटा फोन में लगे रहो। देखो मैं ऐसा करूंगी ना, ऐसे करना हो तुम। अभी संडे को फिर से फोन आया और नुकाना है। देख गुड़िया मैं तो इस संडे को फोड़ दूंगा, मगर मैं जीत गया तो तुझे चॉकलेट नहीं दिलाऊंगा। अरे पापा अब तो हार गए बिल्कुल, अब तो चॉकलेट दबानी पड़ेगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूले।